प्यारे ऑडियंस, कैसे हैं आप? मुझे बड़ी खुशी हो रही है आपसे मिलकर। आज मैं आपको एक बड़ी ख़ास चीज़ बताने जा रहा हूँ। वो ये कि बहुत से लोग आजकल एक प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं और वो प्रॉब्लम है ब्रोंकोसाइटिस की, रेशा की, म्यूकस की, चेस्ट कंजेशन की, खांसी। ये बीमारी ऐसी है ये बच्चों को भी होती है और बड़ों को भी। तो इसकी सफरिंग बहुत बुरी है। म्यूकस को कभी बढ़ने ना दें। रेशे को डेयरी प्रोडक्ट ज़्यादा इस्तेमाल करने से भी हो सकता है और भी खुराकों से होता है, वो आप चेक कर सकते हैं जिससे आपको रेशा बढ़ता है। वो उन खुराकों को कट डाउन कर दें। डिटेल्स तो बहुत बड़ी है, मगर डेयरी प्रोडक्ट से ज़्यादातर दूध का इस्तेमाल भी बहुत मिनिमाइज कर दें, दही का भी उस दौरान ख़ास तौर पे जब आपको रेशा है, म्यूकस है। अब रहा तरीका इसका, रेमेडी का, खुराक के ज़रिए इसका इलाज। तो देखें, हर्बल से इसका इलाज हो सकता है और होता आ रहा है सदियों से। देखें, आसान सा इलाज है, गौर से सुनिएगा। आधा लीटर पानी लें, 10 से 12 छोटी इलायची काटकर उस पानी में डाल दें, एक टुकड़ा दालचीनी का जिसको सिनेमन भी बोलते हैं, 10 से 15 पत्ते पुदीने के, मिंट ली के भी डाल दें, छोटा टुकड़ा अदरक का भी डाल दें और 4 से 5 क्यूब छोटे वो पाइनएप्पल के भी डाल दें। इस पानी को फिर 3 से 4 मिनट बॉयल होने दें। ये एक कहवा सा तैयार हो जाएगा। 1 कप सुबह 1 शाम 3 से 4 दिन आप इस्तेमाल करें तो आपको फ़ायदा होगा। फिर अगर खांसी बहुत ज़्यादा है तो आप इसमें 1 चम्मच शहद भी डाल सकते हैं, मगर नीम गर्म में, बहुत ज़्यादा गर्म में नहीं डालें। और अगर शहद नहीं डालना, शुगर की प्रॉब्लम है, तो फिर 3-4 लेमन के ड्रॉप्स डाल दें। तो म्यूकस को 3-4 दिन में इस्तेमाल से आप भगा सकते हैं, कम हो जाएगा, आपकी ज़िंदगी आसान होगी, सांस खुलकर आएगा, बहुत सी तकलीफ़ों से आप बच जाएंगे। देखें, अपने सांस को साफ रखें, अपने लंग्स को साफ रखें। ये क्लींजिंग तरीका है, ठीक है। ये हार्ट के लिए भी अच्छा है। ये कहवा आप कभी आजमा के देखें। खुश रहें और इन्जॉय करें। म्यूकस को भगाएं, रेशा को अपने अंदर जमा ना होने दें। फिर मुलाकात होगी नई चीज़ के साथ। बाय बाय।